फाइनली अपना यूपी में एंट्री हो चुका है और यहाँ से अयोध्या 233 किलोमीटर है। लगभग 6-7 घंटा और लगेगा और ज़्यादा भी लग सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अपना बाइक यूपी में आ चुका है। और अभी आपको बता दें यहाँ तक आने में, बिहार से यहाँ तक आने में एक भी बार चेकिंग नहीं हुआ है पुलिस का। रास्ते में तो बहुत जगह पे थे पर कभी नहीं, एक भी बार नहीं हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए अपडेट मिलेगा मेरे चैनल पे। तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।